हेलो, वेलकम बैक टू हीलिंग। अपने इस वीडियो में आज मैं आपसे बात करने वाली हूँ एक और आयुर्वेद की शास्त्रीय मेडिसिन के बारे में। और ये जो दवाई है वो आपके श्वसन तंत्र पे काम करती है, यानी कि रेस्पिरेटरी सिस्टम पे काम करती है, आपके डाइजेस्टिव सिस्टम यानी कि पाचन तंत्र को ठीक करती है, साथ ही साथ आपके शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता यानी कि इम्यूनिटी को बढ़ाती है। बहुत ही इंटरेस्टिंग दवाई है, बहुत इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाला है, इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। और ये जो दवाई है, सबसे पहले मैं आपको उसका नाम बता दूं, उसे कहते हैं सितोपलादी चूर्ण। बहुत आसानी से ये घर पर भी बन जाता है। किसी और वीडियो में ज़रूर शेयर करूँगी इसे बनाने की विधि क्या है, लेकिन आज के वीडियो में मैं आपसे बात करने वाली हूँ कि आप इसे किस बीमारी में ले सकते हैं, किस तरीके से ये काम करती है, आपको इसे किस मात्रा में लेना है, कब लेना है, किन कंडीशंस में लेना है, कब नहीं लेना है, साथ ही इसमें कौन कौन से इंग्रेडिएंट्स पड़ते हैं, इन सारी चीज़ों के बारे में यानी कि कंप्लीट डिटेल डिस्क्रिप्शन मैं आपको इस मेडिसिन के बारे में अपने इस वीडियो में देने वाली हूँ। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और इस तरीके की हेल्थ रिलेटेड वीडियोज़ आप देखना चाहते हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। वीडियो पसंद आने पर लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा, क्योंकि इस तरीके की इन्फॉर्मेशन कहीं ना कहीं किसी न किसी को फ़ायदा ज़रूर पहुंचा सकती है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और जान लेते हैं, पूरी जानकारी लेते हैं सितोपलादी चूर्ण के बारे में। देख लेते हैं इस वीडियो को। ऐसा सिर्फ आयुर्वेद में ही आपको देखने के लिए मिलेगा कि एक औषधि कई तरीके के रोगों में काम करती है। ये चमत्कार सिर्फ आयुर्वेद में ही होता है। ऐसी ही एक औषधि है सितोपलादी चूर्ण, जो आपके श्वसन तंत्र पर काम करती है, यानी कि रेस्पिरेटरी सिस्टम पर काम करती है, पाचन तंत्र यानी कि डाइजेस्टिव सिस्टम पर काम करती है, और इसके साथ साथ इम्यूनिटी बढ़ाने का काम करती है, आपकी रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाती है। जनरली ज्ञान के अभाव में लोग ये मानते हैं कि सितोपलादी चूर्ण का इस्तेमाल सिर्फ कोल्ड कफ में होता है, सर्दी ज़ुकाम में होता है, जबकि ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। ये एक ऐसी औषधि है जो कई तरीके के रोगों में काम करती है, जैसे कि श्वास कास यानी कि रेस्पिरेटरी सिस्टम से जुड़ी हुई कोई भी परेशानी, कोल्ड कफ हो, खांसी हो, कैसी भी खांसी हो, कितनी भी पुरानी खांसी हो, यहाँ तक कि टीबी की जो खांसी होती है उसमें भी सितोपलादी चूर्ण देने से बहुत आराम मिलता है। इसके साथ साथ हाथ पैरों में अगर जलन होती है, भोजन में अरुचि होती है यानी कि खाना खाने का मन नहीं होता है, ज़्यादा खांसी की वजह से या फिर मेहनत करने की वजह से पसलियों में दर्द होता है, दम फूलने लगता है, एस्थमा की प्रॉब्लम है, तो उसमें सितोपलादी चूर्ण बहुत अच्छा काम करता है। इसके साथ साथ इनडाइजेशन की अगर प्रॉब्लम है, खाना पचता नहीं है, अपच हो जाता है, तो उसमें भी सितोपलादी चूर्ण बहुत अच्छा रिजल्ट दिखाता है। अब हम जान लेते हैं कि सितोपलादी चूर्ण किन औषधियों को मिलाकर बनाया जाता है, यानी कि इसके इंग्रेडिएंट्स कौन कौन से हैं। जितनी भी चीज़ें इसमें पड़ी हैं, सब में औषधीय गुण होते हैं, किसी न किसी तरीके से यह आपके किसी न किसी रोग में फ़ायदा करता ही है। जैसे कि वंशलोचन, पिपली, छोटी इलायची, दालचीनी और मिश्री, ये 5 औषधियाँ हैं जिन्हें मिलाकर सितोपलादी बनाया जा सकता है। इसे बनाने की विधि बहुत ही सरल है, घर पे भी ये बन जाता है। पिपली की बात की जाए तो पिपली में पेपरिन पाया जाता है, जो कफ और वात को शांत करता है। इस वजह से कोल्ड कफ में, सोर थ्रोट में, एस्थमा, ब्रोंकाइटिस, अर्थराइटिस आदि रोगों में काम करता है। कार्डमम एंटीऑक्सीडेंट्स से भरपूर है, जो आपके शरीर में ग्लूटाथियोन के लेवल को बढ़ाता है। ग्लूटाथियोन पे एक वीडियो मैंने बनाया हुआ है, आप उसे चेक कर सकते हैं, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगी। लेकिन मैं यहाँ आपको बता दूं कि ग्लूटाथियोन का बेसिकली काम ये है कि शरीर के उन तत्वों से वो लड़ते हैं जो सेलुलर डैमेज करते हैं, सेल्स के अंदर मौजूद इंपॉर्टेंट सेलुलर कंपोनेंट्स को नुकसान पहुँचाते हैं, जैसे कि फ्री रेडिकल्स, पेरोक्साइड, हेवी मेटल्स, ये सारी चीज़ें। वात और पित्त को शांत करता है। और ये तीनों चीज़ें, पिपरिन, पिपली की पिपरिन, कार्डमम, मिश्री, ये तीनों चीज़ें बायो इन्हांसर होती हैं। बायो इन्हांसर वो चीज़ है जो न्यूट्रिएंट्स के एब्जॉर्प्शन में मदद करती है और इस तरीके से दवा के असर को बढ़ाती है। वंशलोचन पे एक वीडियो मैंने पहले भी बनाया हुआ है, उसमें वंशलोचन के बारे में पूरी जानकारी दी हुई है, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। दालचीनी भी कफ और वात को शांत करती है, इस वजह से कई तरीके के रोगों से लड़ने में आपकी मदद करती है। अब हम जान लेते हैं कि सितोपलादी किन रोगों में काम करता है और कैसे काम करता है। सितोपलादी बढ़े हुए कफ को शांत करता है, इसलिए रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट
कि जितनी भी परेशानियां होती हैं उसमें सितोपलादी बहुत अच्छा असर दिखाता है। ये रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट को डायलेट करता है, इस वजह से आपको खांसी में आराम मिलती है, फिर वो चाहे खांसी टीबी की ही क्यों ना हो। ये आपके पेट में जो अग्नि होती है, जो खाना पचाने का काम करती है, उस जठराग्नि को तेज़ करता है। इस वजह से इंडाइजेशन की जो प्रॉब्लम होती है, खाना ठीक से पचता नहीं है और उसके वजह से बहुत सारी तकलीफ का सामना करना पड़ता है, उस प्रॉब्लम को आपके सितोपलादी सॉल्व करता है। भोजन को पचाता है क्योंकि डाइजेस्टिव जूसेस को ये बनाता है। डाइजेस्टिव जूसेस ठीक से बनने लगते हैं तो आपका खाना अच्छे से पचता है। पित्त जब शरीर में बढ़ जाता है तो अक्सर कफ सूख कर जम जाता है और जब आप खांसते हैं तो कफ के साथ खून भी आता है, साथ ही थोड़ा थोड़ा बुखार रहता है। तो इस तरीके की जब तकलीफ होती है तो सितोपलादी चूर्ण लेने के लिए कहा जाता है। कोल्ड एंड कफ हो, किसी भी तरीके की सर्दी जुकाम हो, उसमें अगर आप सितोपलादी चूर्ण लेंगे तो ये बहुत अच्छा आराम देगा आपको। कभी कभी ऐसा होता है कि कफ सूख जाता है जिसके कारण सर में दर्द होता है, सूखी खांसी रहती है, थकावट रहता है, आलस होता है, शरीर में भारीपन रहता है, खाना खाने की इच्छा नहीं होती है। इस कंडीशन में सितोपलादी चूर्ण आपको राहत देगा। बच्चों में एक कंडीशन होती है जिसमें बच्चा कमज़ोर हो जाता है, शरीर उसका निर्बल हो जाता है, हल्का हल्का बुखार रहता है, शरीर दुबला पतला रहता है, खांसी रहती है, दम फूलता है। इसे आयुर्वेद में सूखा रोग कहा जाता है। बच्चों की इस बीमारी में सितोपलादी चूर्ण देने से ये बीमारी पूरी तरीके से ठीक हो जाती है। दमा, फिर वो चाहे बड़ों में हो या बच्चों में हो, इस कंडीशन में सितोपलादी चूर्ण लेने से दमे में बहुत आराम मिलता है। सितोपलादी चूर्ण एंटीट्यूसिव है, यानी कि ये आपके कफ में रिलीफ देता है। ये इम्यूनोमॉड्यूलेटरी है, यानी कि रोग प्रतिरोधक क्षमता को मजबूत करता है। एंटी इन्फ्लामेटरी है, यानी कि सूजन को कम करता है। एंटीबैक्टीरियल, एंटीमाइक्रोबियल गुण इसमें है। ये एंटासिड होता है, यानी कि बहुत ज़्यादा एसिड जब बनने लगता है पेट में तो उसको बनने से ये रोकता है। एंटी अल्सरोजेनिक है, यानी कि पेट के अल्सर्स जो अक्सर हो जाया करते हैं उससे सही करता है। भूख बढ़ाता है। डाइजेस्टिव स्टिमुलेंट है, यानी कि खाने के पाचन को ठीक करता है। एंटीऑक्सीडेंट गुणों से भरपूर है। माइल्ड एंटीवायरल भी है। ब्रोंकोडायलेटर है, इस वजह से दमा में आराम देता है। डिमल्सेंट है, तो इस वजह से ये रिलीफ देता है इन्फ्लेमेशन से, इरिटेशन से। कूलिंग, सूदिंग, हीलिंग इफेक्ट और रिलैक्सिंग इफेक्ट देता है। डिटॉक्सिफायर है, इस वजह से शरीर को हानिकारक तत्वों से मुक्त करता है, शरीर को डिटॉक्सिफाई करता है, सारे टॉक्सिक मटेरियल्स को शरीर से बाहर निकालता है। शरीर के लिए टॉनिक का काम करता है। तो आप खुद देखिए कि ये एक कितनी अद्भुत दवाई है, इसमें इतने सारे गुण समाये हुए हैं। आयुर्वेद एक वरदान है। मेरा आप सभी से अनुरोध है कि आयुर्वेद से जुड़ें, इसके गुणों को पहचानें और अपने शरीर को स्वस्थ रखने के लिए इसका उपयोग करें। इसमें मौजूद पिपरिन आपके डाइजेस्टिव सिस्टम को सही रखती है, हेल्दी ब्रीदिंग प्रमोट करती है, स्टमक अल्सर्स को हील करती है। अब हम जान लेते हैं कि किन कंडीशंस में हमें सितोपलादी चूर्ण नहीं लेना चाहिए। सबसे पहले तो ये औषधि है, दवा है, तो बिना चिकित्सक के परामर्श के आपको इसको वैसे भी नहीं लेना चाहिए। लेकिन कुछ ऐसे पर्टिकुलर कंडीशंस हैं जिनमें आपको सितोपलादी चूर्ण नहीं लेना चाहिए। जैसे कि अगर आप डायबिटिक हैं तो चूँकि इसमें मिश्री है, आपको सितोपलादी चूर्ण का सेवन नहीं करना चाहिए। अगर आप शुगर फ्री सितोपलादी लेना चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं, मैं उसे आपके लिए उपलब्ध करवा सकती हूँ। इसके अलावा एक कंडीशन है प्रेगनेंसी में भी आपको सितोपलादी चूर्ण बिना चिकित्सक के परामर्श के नहीं लेना चाहिए। हालांकि इसके कोई नॉन साइड इफ़ेक्ट्स नहीं है, फिर भी मेरा यहाँ पे आपको कहना है, चूँकि इसमें पिपली है तो इस वजह से आपको प्रेगनेंसी में बिना चिकित्सक के परामर्श के इसे नहीं लेना चाहिए। कोई भी एज ग्रुप हो, यानी कि बच्चों से लेकर बूढ़ों तक में ये दवाई बहुत अच्छा असर दिखाती है। आप इसे आराम से दे सकते हैं, लेकिन मेरा यहाँ पे आपसे फिर से अनुरोध होगा कि बिना चिकित्सक के परामर्श के आप ये दवाई न दें। मात्रा वही आपको बता सकता है। अगर हम मात्रा की भी बात करें तो एज के हिसाब से इसकी मात्रा चेंज हो जाती है। इसे आप घी के साथ ले सकते हैं, शहद के साथ ले सकते हैं,
इस तरीके से लेने से ये दवाई बहुत अच्छा असर दिखाती है। तो ये था मेरा पूरा वीडियो सितोपलादी के बारे में, मैंने इसमें आपको बताया है, कंप्लीट जानकारी देने की कोशिश की है। ये वीडियो आपको कैसा लगा और इससे रिलेटेड कोई भी जानकारी अगर आपको चाहिए तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। मिलती हूँ आपसे अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए स्टे हेल्दी एंड स्टे फिट।